बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं सफ़र महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर इंजीनियर इन कश्मीर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि इमरजेंसी लाइट अगर गिर जाए तो उसके अंदर कौन कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है और उसको किस तरीके के साथ ठीक किया जा सकता है। ये इमरजेंसी लाइट बिल्कुल नई है, अभी मेरे ख्याल से 2 दिन इस्तेमाल हुई है, लेकिन छोटे बच्चे से गिरी है और उसकी वजह से अब इसमें ये प्रॉब्लम है कि ये ऑन नहीं हो रही। ये बहुत अच्छी कंपनी की है, स्ट्रॉन्ग लाइट LED इमरजेंसी लाइट। ये ज़्यादातर सऊदीया वगैरह से जो लोग आते हैं वही लेके आते हैं और ये बिल्कुल वेटलेस है, यानी कि हल्की फुल्की है, कोई इसका वज़न नहीं है। आप देख सकते हैं इसके अंदर से आवाज़ भी आ रही है, यकीनन कोई चीज़ इसकी टूट गई है। अभी हम इसको ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर कौन सी चीज़ थी जो कि टूट चुकी है। तो ये आप देख रहे हैं, ये इसके स्क्रू लगे हुए हैं। अभी हम इसका स्क्रू ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले इसका जो ये वाला स्क्रू है, ये शीशे वाला, ये उतारेंगे हम। तो दोस्तों, इसके साथ साथ आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, जो लोग न्यू हैं मेरे इस चैनल पर मिस्टर इंजीनियर इन कश्मीर पर, वो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जैसे ही कोई न्यू वीडियो लेके आऊँ फ़ौरन से उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। साथ बेल आइकन है, उसको भी आप क्लिक कर लें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आप लोगों के लिए नई से नई वीडियो लाता रहूं। इसके तकरीबन मैंने 3 स्क्रू ओपन कर लिए हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि इसके अंदर बिल्कुल छोटा सा सर्किट है, क्योंकि इसके अंदर छोटी छोटी LED लाइट्स लगी हैं। लाइट इसकी बहुत ज़्यादा है और मेरे ख्याल से ये बिजली बहुत कम इस्तेमाल होती है इसके अंदर चार्जिंग के लिए। ये इसकी केबल है चार्जिंग के लिए। और ये आप देख सकते हैं, ये इसकी बैटरी है 3.7 वोल्ट की, और इसके अंदर सिर्फ ये 2 सेल हैं, यानी कि 2 बैटरीज हैं। और आप ये देख सकते हैं कि ये इसका ये तार इसकी उतर चुकी है। अभी हम इस तार को लगाएंगे। ये इसकी पॉजिटिव है और ये इसकी नेगेटिव है। अभी हम सबसे पहले इन तारों को छील लेते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से सोल्ड हो सकें। इसके अंदर बहुत ही छोटा सा सर्कल लगाया गया है। और हम इन दोनों वायर को थोड़ा सा सोल्ड लगा लेते हैं। सोल्ड का फ़ायदा ये है कि ये अच्छे तरीके से फ़ौरन से चिमट जाती है वायर। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा जो है इसके साथ सोल्ड लग चुका है, यानी कि इसका अच्छा फंक्शन है लो और हाई का। अभी ये जो उतर चुकी है, इसके लिए हम जो है वो डबल टेप वगैरह को इस्तेमाल कर लेते हैं। यह है कि अब ये गिरेगी नहीं, इसके अंदर जो है वो आवाज़ नहीं आएगी पटकने की। अभी हम इसको दोबारा बंद कर लेते हैं।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।